अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। तो जी नाश्ते का टाइम है। नाश्ता बन रहा है बेटे के लिए और हस्बैंड के लिए। बेटे के लिए मैं ऑमलेट बनाऊंगी। सुबह सुबह वो प्याज टमाटर और कोई भी सब्ज़ी ऑमलेट में डालना पसंद नहीं करता है। इसके लिए बस खाली अंडे में नमक डाल के फेंट कर एक सिंपल सा ऑमलेट तैयार कर दूंगी।
थोड़े से प्याज लाइट ब्राउन हो जाए तो उसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। प्याज ब्राउन हो चुके हैं। वीडियो में बहुत काले काले नज़र आ रहे हैं लेकिन इतने काले थे नहीं, ब्राउन कलर के हैं। इसमें के बाद इसमें डाल दूँगी मैं चिकन। तकरीबन आधा किलो चिकन है ये। इसमें डल गए हैं 4 से 5 अदद टमाटर। नमक हस्बे जायका। सालन का मसाला डाला है इसमें मैंने तकरीबन 2 खाने के चम्मच। अगर आपके पास सालन का मसाला नहीं है तो आप हल्दी, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। सालन के मसाले में बेसिक यही चीज़ें होती हैं। गोश्त मुर्गी को अच्छी तरह भूनने के बाद हमने इसमें डाल दिया तकरीबन 1.5 गिलास पानी। जब गोश्त और आलू पक गए हों तो उसमें डाल दिया हरी मिर्च और हरा धनिया। मज़ेदार सा सालन हमारा तैयार हो गया है। बस अभी रोटियां बनानी है।